Hi everyone. So today video topic is UP current affairs. This video is bilingual. In this video we use both the languages Hindi and English so that the students who study English and the students who study Hindi, both the type of students can watch this video. So let's start this video. How many MLAs will listen to 15.02 crore voters in UP election? There are four options for this question. Option number one, 208 MLAs. Option two, 403 MLAs, option 3, 501 MLAs, option 4, 309 MLAs. The same question in Hindi language is, UP Chunav mein 15.02 crore baddata sunenge kitne vidhayak? There are four options. The option will same. So I'm directly telling you the answer. The correct answer is option number 2, 403 vidhayak. So they are total 403 MLAs are there in the UP election. Now move forward to the next question. This is our question number second. With the establishment of 100 new Sainik schools, which armies will girls get a chance to join? There are four options for this question. Option first, Inscripture Armies. Option second, Indian Army. Option third, Indian Navy. Option fourth, Indian Air Force. Let's see the question in Hindi. 100 नए सैनिक स्कूलों की स्थापना से लड़कियों को कौन सी सेनाओं में शामिल होने का मौका मिलेगा? Four options. शस्त्र सेना, भारतीय नौसेना, भारतीय वायु सेना. So our correct option is option number one, Inscripture Armies means शस्त्र सेना. Now move forward to the next question. Question number three. Which convocation ceremony of RUN76 Foundation Day took place online? There are four options: 31st, 34th, 45th, and 65th. Same question. In Hindi, let's see it. RU ka kaun sa dakshin samaro aur 76 sthapna divas online hua. So kaun sa hua tha? Correct option is option number first, 31st. Matlab 31st samaro uska hua tha. Now next question. This is our question number 4. Which women have been selected from Agra in Indian team for World Cup one day series to be held in New Zealand? So we have to tell the names of these women. Now let's see the answers of this question. There are four options. Option number first, Poonam Yadav and Dipti Yadav. Option second, Poonam Yadav and Dipti Sharma. Option third, Dipti Yadav and Dipti Sharma. Option fourth, Poonam Yadav and Dipti Yadav. Okay, now let's see the same question in Hindi. New Zealand mein hone wali World Cup mein one day series के लिए भारतीय टीम में आगरा से कौन कौन सी महिलाओं का चयन हुआ? So let's the options are same for this also. So I am directly telling you the answer. The answer is Poonam Yadav and Dipti Sharma. So our question and option number second is correct. Poonam Yadav and Dipti Sharma. Now move forward to the next question. This is question number fifth. Let's see it. The question is saying that in how many phases will there be an election in UP? So how many phases in there will be election in UP? There are option 5, 7, 4, 8. Now let's see the question in Hindi, then I will tell you the answer. UP mein kitne charanon mein chunav honge? So there are total seven charanon mein elections honge, means there are total seven phases. Now move forward, next question. What big gift has the Yogi government given to the farmers in the midst of the assembly election? There are four options. Electricity rate zero. Electricity rate is 1/4. Electricity rates half. Electricity rates increased. Same question in Hindi. Let's see it. Vidhan Sabha Chunav ki aahat ke beech, Yogi Sarkar ne kisano ko kaun sa bada tohfa diya hai? Bijli ki deri sunne. Bijli ki dere ek aage. Bijli ki dere aadhi. Bijli ki dare mein vardhi. So our correct option is option number third. The electricity rates half. The Yogi government has put the electricity half for our farmers. Next, forward to the next question. Move forward. So this is our question number seven. Where will the Khelo Indian Game year 2030 be organized? Ghaziabad, Meerut, Delhi, and Bhopal. The same question in Hindi. Let's see it. Khelo India Games Sun 2030 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? गाजियाबाद में, मेरठ, दिल्ली
और भोपाल. सो आवर करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर 4. इन भोपाल दिस गेम इज ऑर्गेनाइज्ड. नाउ मूव फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. दिस इज आवर क्वेश्चन नंबर 8. इन विच डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तर प्रदेश मंडल कमीशन डॉक्टर अजय शंकर पांडे हैज टेकन अ बिग स्टेप इन द कैंपेन टू प्रमोट संस्कृत लैंग्वेज. फोर ऑप्शन फॉर दिस क्वेश्चन. ऑप्शन नंबर 1 झांसी, ऑप्शन 2 लखनऊ, ऑप्शन 3 मुरादाबाद, ऑप्शन 4 अयोध्या. लेट्स सी द क्वेश्चन इन हिंदी. उत्तर प्रदेश में किस जिले में मंडल आयोग डॉक्टर अजय शंकर पांडे ने संस्कृत भाषा को बढ़ावा देने के अभियान में बड़ा कदम बढ़ाया. झांसी, लखनऊ, मुरादाबाद या अयोध्या. द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर 1 झांसी. मूव फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 9. विच स्टेट हैज गॉट द फर्स्ट प्लेस इन द बेस्ट स्टेट कैटेगरी अंडर द नेशनल वाटर अवार्ड 2020. देयर विल बी ऑप्शंस. ऑप्शन नंबर 1 मध्य प्रदेश, ऑप्शन 2 राजस्थान, ऑप्शन 3 उत्तर प्रदेश, ऑप्शन 4 तमिलनाडु. राष्ट्रीय जल पुरस्कार सन 2020 के तहत सर्वश्रेष्ठ राज्य श्रेणी में किस राज्य को पहला स्थान मिला? मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश या तमिलनाडु. करेक्ट ऑप्शन इज उत्तर प्रदेश. सो फर्स्ट जो हमारा प्लेस था वो उत्तर प्रदेश. नाउ द सेकंड प्लेस विल गेट फ्रॉम राजस्थान एंड थर्ड विल बी तमिलनाडु. आई एम ऑल्सो मेंशन दिस सो डोंट बी कंफ्यूज फॉर दिस क्वेश्चन. फर्स्ट प्लेस विल बी हेल्ड टू उत्तर प्रदेश. After Uttar Pradesh, there will be Rajasthan. And after Rajasthan, there will be Tamil Nadu. I hope this is clear to you. Move forward to the next. Question number 10. At which place of the state will the Center of Excellence and Incubation Center be set up? Kaushambi, Fatehpur, Ravidas Nagar, Sant Kabir Nagar. Let's see the question in Hindi. Pradesh mein kis sthan par Center of एक्सीलेंस सेंटर एक्सीलेंस एंड इंटीग्रेशन सेंटर बनाया जाएगा? कौशाम्बी, फतेहपुर, रविदास नगर एंड संत कबीर नगर. सो करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर 1 कौशाम्बी. रिमेंबर दिस. नाउ मूव फॉरवर्ड नेक्स्ट क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 11 एंड दिस क्वेश्चन इज द लास्ट क्वेश्चन फॉर दिस वीडियो. उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट हैज अनाउंस टू नेम मेनपुरी सैनिक स्कूल आफ्टर होम. देयर ऑप्शन विजय कुमार जैन, जनरल विपिन रावत, राम शर्मा और राम रावत. द सेम क्वेश्चन इन हिंदी. उत्तर प्रदेश सरकार ने मेनपुरी सैनिक स्कूल का नाम किसके नाम पर रखने की घोषणा की? विजय कुमार जैन, जनरल विपिन रावत, राम शर्मा, राम रावत. सो करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर 2 जनरल विपिन रावत. तो उत्तर प्रदेश सरकार ने मणिपुर सैनिक स्कूलों का नाम जनरल विपिन रावत के नाम पर रखने की घोषणा की. सो आई होप ईच एंड एवरी क्वेश्चन इज क्लियर टू यू. सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. हेलो गाइज, सो टुडे आई एम गोइंग टू डिस्कस सम करंट अफेयर्स. दीज करंट अफेयर्स आर इन बोथ द लैंग्वेजेस इंग्लिश एंड हिंदी. दिस इज बायलिंगुअल. सो मैं स्टार्ट करती हूँ अपने फर्स्ट क्वेश्चन से. दिस इज आवर क्वेश्चन नंबर 1. उत्तर प्रदेश में ऑपरेशन कायाकल्प के जरिए कितने सरकारी स्कूलों का कायाकल्प हुआ? सो ये हमारे ऑप्शंस हैं. ऑप्शन नंबर 1 1.38 लाख, ऑप्शन 2 1.34 लाख, ऑप्शन 3 2.34 लाख, ऑप्शन 4 2.38 लाख. सेम क्वेश्चन इन इंग्लिश. हाउ मेनी गवर्नमेंट स्कूल्स वर रिजुविनेटेड इन दिस स्टेट थ्रू ऑपरेशन कायाकल्प? सेम ऑप्शंस. There is no need to repeat the options again and again. So the correct option is option number 1, 1.38 lakh. Now move forward to the next question. Now PM Pathyakram mein kitni feesdi seatein Akhil Bharatiya kote se bhari jati hain? Kitni feesdi bhari jati hain? 40 feesdi, 20 feesdi, 50 feesdi ya 60 feesdi? Same question in English. How much fee paid seat in PG course is filled by being All India? Same option 40, 20, 50 or 60. So our correct option is option number 3, 50 feesdi. 50 feesdi seatein jo hain wo Akhil Bharatiya quota se bhari jati hain. Next question dekhte hain. Question number 3. Uttar Pradesh mein kitne mahilaon ko 10 lakh swayam samuh se jodkar diya rozgar? Kitne mahilaon ko diya? 2 crore, 3 crore, 1 crore ya 5 crore? Same question.
How many women have been linked with 10 lakh self groups in Uttar Pradesh? Same options, 2 crore, 3 crore, 1 crore, ये 5 crore. The correct option is 1 crore. 1 crore महिलाओं को इस योजना से जोड़कर रोजगार दिया गया था. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 4. उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना से कितनी बेटियों का लाभ हुआ? कितनी बेटियों का लाभ हुआ देख लेते हैं. ऑप्शन है 4 हम पे. सो पहला ऑप्शन है हम पे 10.93 लाख, सेकेंड ऑप्शन 6.77 लाख, थर्ड ऑप्शन 11.67 लाख, फोर्थ ऑप्शन 14.67 लाख. इन इंग्लिश, हाउ मेनी डॉटर्स बेनिफिट फ्रॉम चीफ मिनिस्टर कन्या सुमंगला योजना इन उत्तर प्रदेश? करेक्ट ऑप्शन इज 10.93 लाख. तो ऑप्शन नंबर 1 इज करेक्ट. मूव फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट वन. दिस इज अवर क्वेश्चन नंबर 5. उत्तर प्रदेश में किस योजना के अंतर्गत 2.55 करोड़ किसानों को 42.565 करोड़ का लाभ हुआ? सो क्वेश्चन एक बार देख लेते हैं हम अपना इंग्लिश में. अंडर विच स्कीम 2.55 करोड़ फार्मर्स गॉट 42.565 करोड़ इन उत्तर प्रदेश? किस स्कीम के अंतर्गत इन लोगों को मिला था, किसानों को? सो ऑप्शन है पीएम किसान सम्मान निधि स्कीम, पीएम निधि स्कीम, पीएम किसान योजना या किसान सम्मान योजना. सो करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर 1, पीएम किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत हमें ये मिला था. सो आवर क्वेश्चन नंबर आंसर नंबर 1 इज करेक्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 6. उत्तर प्रदेश में किस योजना के अंतर्गत प्रतियोगी परीक्षाओं के छात्र छात्राओं को निःशुल्क कोचिंग सुविधा दी? किस योजना के अंतर्गत दी थी? आयुष्मान भारत योजना, उज्ज्वला भारत योजना, किसान योजना या मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना? क्वेश्चन एक इंग्लिश में देखते हैं एक बार. अंडर विच स्कीम इन उत्तर प्रदेश फ्री कोचिंग फैसिलिटी वॉज गिवन टू द स्टूडेंट्स ऑफ कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन? दीज आर ऑप्शन. ऑप्शन नंबर 1, चीफ मिनिस्टर अभ्युदय योजना. ऑप्शन 2, आयुष्मान भारत योजना. ऑप्शन 3, उज्ज्वला भारत योजना. या ऑप्शन 4, किसान योजना. सो करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर 1, चीफ मिनिस्टर अभ्युदय योजना. और इन हिंदी में हमारा ऑप्शन 4 करेक्ट है, मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना. नाउ मूव फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. दिस इज क्वेश्चन नंबर 7. उत्तर प्रदेश में किस योजना में 6,51,00,000 लोगों को 5 लाख का मुख्य स्वास्थ्य बीमा करवा कवर मिला? चार ऑप्शन है हम पे. प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री विद्या योजना या ऑप्शन नंबर 4 है हमारा, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना. अब इसके हम क्वेश्चन सेम क्वेश्चन है, इसे हम इंग्लिश में देख लेते हैं. अंडर विच स्कीम 6,51,00,000 पीपल गॉट द मेन हेल्थ इंश्योरेंस कवर ऑफ 5 लाख इन उत्तर प्रदेश? सेम ऑप्शंस है, मैं एक बार ऑप्शंस आपको रिपीट कर देती हूँ. ऑप्शन नंबर 1, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना. ऑप्शन 2, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना और ऑप्शन 4 है हमारा, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना. सो करेक्ट ऑप्शन इज प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना. सो हमारा ये क्वेश्चन नंबर 1, ऑप्शन 1 इज करेक्ट, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना इज द करेक्ट ऑप्शन. नाउ मूव फॉरवर्ड टू द 8. दिस इज आवर क्वेश्चन नंबर 1. नीट पीजी काउंसलिंग में ईडब्ल्यूएस 10 और ओबीसी को कितने प्रतिशत आरक्षण की मंजूरी? सो हमें इसमें बताना है जो ओबीसी थी उसे कितने प्रतिशत आरक्षण की मंजूरी मिली थी. ऑप्शन है 34%, 27%, 21% या 45%. क्वेश्चन को इंग्लिश में देखते हैं. व्हाट परसेंटेज ऑफ द रिजर्वेशन अप्रूव फ्रॉम ईडब्ल्यूएस 10 एंड ओबीसी इन नीति पीजी काउंसलिंग? सो सेम ऑप्शंस 34%, 27%, 21% और 25%. सो आवर करेक्ट ऑप्शन इज 27%. 27% मतलब इतनी हमें मंजूरी मिली थी. ओके, नाउ मूव फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. दिस इज आवर क्वेश्चन नंबर 9. उत्तर प्रदेश में लगभग कितने वृद्ध जनों की पेंशन हुई दुगनी? 56 लाख, 65 लाख, 32 लाख या 78 लाख? क्वेश्चन देखते हैं इंग्लिश में. इन उत्तर प्रदेश द पेंशन ऑफ ऑलमोस्ट
हाउ मेनी ओल्ड पीपल हैज डबल, कितने लोगों की पेंशन डबल हो गई थी हमें बताना है. तो 56 लाख, 65 लाख, 32 लाख या 78 लाख. सो करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर फर्स्ट, 56 लाख. 56 लाख लोगों की जो पेंशन थी वो डबल हो गई थी. सो दिस इज आवर लास्ट क्वेश्चन. सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. आई होप यू लाइक इट, लाइक दिस वीडियो.